आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। इस वीडियो में हम एनवीएस जेएसए पर कंप्लीट डिस्कशन करेंगे और ये चर्चा करेंगे कि आप इसमें कैसे सिलेक्शन ले सकते हैं और बाकी चीज़ नेट स्पीड क्या है, ग्रास स्पीड क्या है, कंटेंट कैसा रहेगा और आपके लिए फ्री अगर करना चाहते हो तो वेबसाइट कौन सी अच्छी है, डेमो टेस्ट भी इसमें देखेंगे। तो इसमें सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे और टाइपिंग से संबंधित कोई भी समस्या अगर होगी तो आपकी वो समस्या सॉल्व हो जाएगी। नहीं तो आप हमसे कांटेक्ट करिए, कमेंट करिए, वो कोई भी समस्या होगी वो सॉल्व हो जाएगी बिना किसी डाउट के। और आपकी कुछ भी स्पीड हो फिर भी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। अभी भी आपके पास समय है, मेहनत करके उसको आराम से 1 महीने के अंदर ही स्पीड ला सकते हैं, मेहनत करेंगे तो। चलिए, तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, कंप्लीट डिटेल्स पर डिस्कशन करेंगे। ठीक, आइए। पहला तो आप लोगों के मन में ये कंफ्यूजन होता है कि ग्रास स्पीड मांग रही है या नेट स्पीड। इंग्लिश के लिए 30, हिंदी के लिए 25। ये है क्या, ग्रास है कि नेट स्पीड है? तो सबसे, और दूसरा क्या है, बैक स्पेस का आपको इशू रहता है कि बैक स्पेस इनेबल रहेगा या नहीं रहेगा। तो देखिए, ये 30 WPM जो है ये ग्रास नहीं है, ये नेट स्पीड है। ग्रास स्पीड मतलब टोटल आप कितनी स्पीड से टाइप किए हैं। मान लीजिए आपने 10 मिनट में 320 वर्ड टाइप किए, और वर्ड का मतलब यहाँ पे है 5 स्ट्रोक्स का एक वर्ड। इन्होंने स्ट्रोक्स के हिसाब से स्पीड को डिसाइड किया है। तो अगर इतना वर्ड आपका हुआ टोटल, इसमें 10 से भाग करेंगे, ये आपकी 32 ग्रास होगी। लेकिन ये इसमें आपकी गलतियां भी तो हो सकती हैं। तो जो गलत वर्ड टाइप किए रहेंगे उसको ग्रास से निकाल दिया जाता है। नेट स्पीड में केवल करेक्ट वर्ड्स देखे जाते हैं। तो पहला आपका ये कंफ्यूजन, और नहीं भी रहा हो तो पहले ये हो गया, नेट स्पीड जो है आपकी 30 WPM होनी चाहिए। दूसरा, बैक स्पेस क्या इनेबल रहेगा? तो निश्चित रूप से रहेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बैक स्पेस आप इस्तेमाल कर पाएंगे, कंटेंट हाईलाइटेड रहेगा। और इसके लिए हम आपको डेमो टेस्ट भी एक बार अभी दिखाते हैं। तो डेमो टेस्ट के लिए चलिए आपको पहले यही दिखा देते हैं कि आपका एक्चुअल इंटरफेस कैसे होगा और चीजें काम कैसे करेंगी। एक्चुअल एग्जाम में आपका टेस्ट कैसे होगा, इसके लिए एनवीएस ने डेमो टेस्ट दिया हुआ है। हम सर्च करेंगे एनवीएस स्किल टेस्ट डेमो। इसमें जो पहली वेबसाइट आ रही है इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे है मार्क टेस्ट लिंक फॉर एनवीएस स्किल टेस्ट। इस पे आप क्लिक कर दीजिए। साइन इन करने के बाद आपको दिया गया है इंस्ट्रक्शन, इसको केयरफुली पढ़ना है। तो बाकी तो नॉर्मल ही है, ये सेकेंड पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हम बता दे रहे हैं, बाकी आप पढ़ सकते हैं। टाइप द वर्ड्स मेंशन्ड इन द डिस्प्ले पैसेज विदाउट एनी एरर्स। When typing a word, only use backspace key to fix that word within line. आपकी अगर कोई भी गलती होती है तो केवल बैक स्पेस, उसके साथ कोई और की नहीं इस्तेमाल करनी है। You cannot go back to the previous typed line using arrow key. मतलब आप अगर टाइप करके आगे बढ़ चुके हैं काफ़ी और आपको पीछे आना हुआ तो एरो की से आप आके उसको करेक्ट नहीं कर पाएंगे, इन्होंने ये लिखा है। तो आपको, आपके हित में ये होगा कि जैसे ही गलती कोई होती है उसको आप तुरंत करेक्ट कर लीजिए, बाद में आके आप पीछे सुधार नहीं कर सकते। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए दिया है तो इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं, इंस्ट्रक्शन को रीड कर लेते हैं। तो आपका देखिए कंटेंट क्या है, हाईलाइटेड है। इंटरफेस ऐसा है, 2 छोटे छोटे बॉक्स हैं और ऊपर जो कंटेंट है नीचे आप टाइप करेंगे वो कंटेंट रहेगा। तो
यहाँ पे हाईलाइटेड है, अभी आप गलती करेंगे तो रेड हो जाएगा, सही टाइप करेंगे तो ग्रीन हो जाएगा। तो जो गलती होगी आपको उसको तुरंत सही करना है। हम यहाँ पे एक ये वाला सबमिट करके आपको दिखाते हैं पूरा करके। अभी गलती करके भी दिखाएंगे। अब ए लार्ज एक साथ हो गया, इसको तुरंत ठीक कर लीजिए। देखिए इसमें भी ये चिपक रहा था इसके साथ। ऐसे करके देखिए दा इसमें गलती हो गई, इसको तुरंत ठीक करिए। बाद में काफ़ी देर के बाद आप सोचें तो उसको ठीक नहीं कर सकते। अब ये यहाँ पे इन अमेरिका एक साथ जोड़ दिया है, तो आपको ऐसे ही लिखना है। आप अपने मन से इसमें सुधार नहीं कर सकते। देखिए गलती हो रही थी तो हमने लिख दिया। अच्छा गलती करके आगे बढ़ेंगे तो देखिए हमेशा रेड रहेगा। अब इसको बैक करके इंटर ठीक कर लेते हैं। और राइट हैंड में देखिए दिखा रहा कितना आपने स्ट्रोक टाइप किया, कितनी आपने एरर की है, ये सारी डिटेल्स देता है। बाकी इंस्ट्रक्शन इसमें भी है, इसको आप पढ़ सकते हैं। तो जो डेमो टेस्ट में जो सबसे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन था उसको हमने अलग से भी यहाँ पे कॉपी करके नोट कर लिया है। यहाँ पे कह रहे हैं कि टाइप द वर्ड्स करेक्टली, वो तो आप टाइप करेंगे ही। ओनली बैक स्पेस से आपको फिक्स करना है। विद इन द लाइन मतलब आपको सेम लाइन में गलती होती है तो बैक स्पेस से उसको आप ठीक करिए। लाइन छोड़ के यू कैन नॉट गो बैक टू द प्रीवियस टाइप्ड लाइन यूजिंग एरो की। आपने गलती करके छोड़ दिया, आप आगे बढ़ गए, एक दो लाइन टाइप कर लिया, फिर आपको लगा अरे हो गया आप सुधार कर ले, तो आप वहाँ पे सुधार नहीं कर सकते। तो बेस्ट वे क्या है? बेस्ट वे ये है कि तुरंत ठीक करें, बाद में सुधार आपको नहीं करना है। जो गलतियां हो रही तुरंत ठीक करें भाई, तुरंत ठीक करेंगे तो बाद में करने से तो वैसे भी नुकसान है। आप एक बार पीछे आएंगे देखेंगे, इससे बढ़िया जो गलती हो उसको तुरंत ठीक करके चलें, आपकी कोई गलती होगी ही नहीं। जब कंटेंट हाईलाइटेड है, गलती आपकी पता चल रही है, तो उसको तुरंत ठीक करके आगे बढ़ें, यही आपके लिए फायदेमंद है। तो अभी आपने सारा जो है डेमो टेस्ट देख लिया है। अब हम डिस्कस करेंगे कि जो लोग नए हैं, अभी किसी वजह से इन्होंने स्टार्ट नहीं किया है या हाल में ही स्टार्ट किया है, तो कितने समय में स्पीड आ जाएगी। देखिए जो एकदम बिगिनर हैं हम उनके लिए बता रहे हैं। अगर वो मेहनत करते हैं, मेहनत का मतलब है डेली 4-5 घंटे की प्रैक्टिस मिनिमम, अगर वो करते हैं तो 25 से लेके 40 दिन में स्पीड आ जाएगी। अच्छा 25 अगर 4 से 5 घंटा करेंगे तो 25 दिन में ही स्पीड ला सकते हैं, 30 क्रॉस कर जाएगी। और जो लोग और भी ज़्यादा मेहनत करेंगे उससे कम में भी हो सकता है। बाकी मार्केट में क्या लोग बताते हैं उस पर बिल्कुल ना ध्यान दीजिए। ऑफलाइन वाले बताते हैं ज़्यादा टाइम में करवाते हैं, बहुत समय लगा देते हैं, उनको आप देख के मत चलिए। आप 25 दिन के अंदर ही एकदम जीरो से कर सकते हैं, बशर्ते आपको मेहनत करनी पड़ेगी मिनिमम 4-5 घंटा डेली। और हमने कराई हुई है कई बच्चों को, जिनके पास समय नहीं था उनको हमने सही डायरेक्शन में प्रैक्टिस करवा के इससे कम समय में अचीव करवाया है। तो आपकी स्पीड कुछ भी हो, आप मेहनत करने के लिए अगर रेडी हैं कि हम मेहनत करेंगे, फुल मेहनत करेंगे, तो आप कर सकते हैं। और दुनिया की कोई ताकत आपको स्पीड आने से नहीं रोक सकती। प्रैक्टिस ये भी फ्री। देखिए आपका होता क्या है टाइपिंग में, टाइपिंग दो पार्ट में आपकी बटी होती है। अगर यहाँ पे हम पूरा लिखें तो दो पार्ट में होती है। एक जो है बेसिक प्रैक्टिस होती है और दूसरा है फिर एग्जाम बेस्ड।
डायरेक्ट एग्जाम बेस्ड आने से फ़ायदा नहीं है, इसमें आप उलझेंगे और आगे चल के मुश्किलें आएंगी। पहले आप बेसिक्स पर प्रैक्टिस करेंगे। बेसिक्स पर प्रैक्टिस मतलब विदाउट लुकिंग एट कीबोर्ड, बिना कीबोर्ड पर देखे हुए। अच्छा, इसमें कितने दिन में आपका ठीक हो सकता है? तो मोटी मोटा 7 डेज के अंदर, कम ज़्यादा आपका प्रैक्टिस के ऊपर है। मोटी मोटा 7 दिन के अंदर जो है आपकी कीज जो है दिमाग में सेट हो जाती हैं। एवरेज हम बता रहे हैं 7 डेज का। इससे आप कम में भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी लग सकता है कुछ लोगों को, लेकिन मैक्सिमम लोग इसके अंदर ही आपका इतने दिन में हो जाएगा। अब ये कीज फिट हो जाए उसके बाद बेसिक प्रैक्टिस करें और फिर टेस्ट दें और फिर चीज़ें करें ऑनलाइन। उसके बाद आप एग्ज़ाम बेस्ड प्रैक्टिस पे आए। यहाँ पे बेसिक में आप स्पीड जो है 30 के आसपास आ जाएगी, फिर आप एग्ज़ाम बेस्ड टेस्ट में आ जाएंगे। बेसिक के लिए आपको आप typing.com का फ्री कोर्स जो है वो कर सकते हैं। जो फ्री वाला कंटेंट है वो हमारा कंटेंट नहीं है, वो जो वेबसाइट USA की है तो उन्होंने जो फ्री डाल रखा है वो भी बेसिक्स के लिए अच्छा है। अब बेसिक्स जब आपका हो जाए typing.com पे तो आप एक्सरसाइज के लिए आ सकते हैं। एक्सरसाइज के लिए देखिए typingbaba.com, ये वेबसाइट आपकी पूरी तरीके से फ्री है। इसमें आप कंटेंट को हाईलाइट करके, नॉन हाईलाइट करके, जैसे भी चाहे आप पैसेज पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। दूसरा, सोनी टाइपिंग ट्यूटर आप इंस्टॉल कर लीजिए। फ्री वर्जन में आपको 30 एक्सरसाइज मिलेंगी और जिसमें आप कितना भी टाइम लगा के कर सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, सोनी टाइपिंग पे भी सेम आप हाईलाइट कर सकते हैं। वर्ड हाईलाइट इनेबल कर देंगे, वर्ड हाईलाइट इनेबल कर दीजिए, उसके बाद बैक स्पेस इनेबल कर दीजिए। ऐसा करके और कंटेंट की साइज जो है, फॉन्ट जो है, आप उसको भी अपने हिसाब से परिवर्तन इसमें कर सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पीछे जो एग्ज़ाम हुआ था उसका रिजल्ट 2018 का जो LDC था उसमें देखिए इन लोगों का रिजल्ट है सीरियल वाइज। इसमें देखिए किसी की ग्रास 22 है और नेट आ गई 21.2 PM, ये अनक्वालिफाइड ऐसे करके। कुछ लोग क्वालिफाई हैं, कुछ लोग क्वालिफाई नहीं हैं। इसमें अगर हम प्रॉपर डाटा देखें तो जो हुआ था उसमें 1971 लोगों ने टाइपिंग दी थी, इतने लोगों ने टाइपिंग दी थी। 749 पास हुए थे। अगर परसेंटेज निकालेंगे तो 38-39% आएगा, 38-40 लिख देते हैं। और बाकी लोग फेल हो गए थे, तो 60% 62% लोग फेल हो गए थे। तो यहाँ पे अगर हम मोटी मोटा लिख दें 40% पास हुए थे और 60% फेल हुए थे। अच्छा, ये उन लोगों में से जो लोग अपीयर हुए थे, बाकी 700-800 लोग ऐसे थे जो एग्ज़ाम छोड़ दिए थे, उनकी हम बात नहीं कर रहे हैं। और आप कितनी स्पीड बनाएंगे इसके लिए देख लेते हैं कि सेफ स्पीड क्या है। 30 WPM तो मांगा है। आपका कीबोर्ड में मान लीजिए हार्ड मिल गया, कुछ और हो गया, हाथ कांपने लगा, तो ऐसे में करके आप 10 WPM का मार्जिन तो रख के चलना ही है। 10 WPM मतलब 40+ WPM आप रख के चलिए सेफ होने के लिए। ऐसा नहीं है कि सबका एग्जाम में जाके टाइपिंग स्पीड घटेगी ही, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन चांसेज होते हैं घटने के। कभी किसी का हाथ जो है कांपने लगता है, कुछ कीबोर्ड हार्ड मिल जाते हैं, तो ऐसे में करके वहाँ पे स्पीड गड़बड़ हो जाती है। तो आप 40+ मिनिमम रखिए, उससे ज़्यादा आपकी मर्जी है। और अगर आपको हमारा कोर्स ज्वाइन करना है तो हमने उसकी फ़ीस जो रखी है 300 रखी है। ऑफलाइन में आपको पता ही होगा कितना ज़्यादा फीस लेते हैं, वो भी मंथली। आप जुड़ना चाहें तो यहाँ पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये फ़ीस उनके लिए है जिनके पास पैसे देने के लिए हैं, और जिनके पास नहीं है वो जो भी उनके पास पैसे हैं उसके साथ ज्वाइन कर सकते हैं। आप जेन्युइनली जितना मतलब आपके पास पैसे हैं, आपको लगता है इससे ज़्यादा हम
नहीं दे पाएंगे तो आप उतने ही पैसे से कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर ज्वाइन करना है तो इस नंबर पे व्हाट्सएप करिए 84 33 63 48 49 और मेहनत चालू कर दीजिए। निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन होगा, कोई नहीं रोक सकता। आपकी स्पीड निश्चित रूप से आएगी अगर आप सही तरीके से प्रैक्टिस करेंगे। 30 तक तो स्पीड रुकती ही नहीं, आप ठीक से करेंगे तो बीच में स्पीड नहीं रुकेगी। और रुकती है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, चाहे जैसे, फिर हम गाइड कर देंगे, स्पीड अपने आप बढ़ जाएगी। स्पीड में ऐसा कुछ नहीं है, आप सही तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो आएगी, एक्यूरेसी भी बढ़ेगी। ठीक है, तो बेस्ट ऑफ लक। आप लोग मेहनत से तैयारी करिए और भगवान से प्रार्थना है कि आप सफल हों। जय हिंद।